एक बार की बात है, एक बड़ा सा कबूतर और चंचल तोता जंगल में रहते थे। दोनों सच्चे दोस्त थे और रोज सबकी मदद करते। कभी किसी की चप्पल ढूंढते तो कभी बीमार खरगोश को फल ला कर देते। सब जानवर उनसे बहुत खुश थे। पर फिर भी जब उन्होंने अपना एक वीडियो बनाया और जंगल टीवी पर दिखाया, किसी ने लाइक नहीं किया, ना ही सब्सक्राइब। दोनों उदास हो गए और पेड़ की डाल पर बैठकर रोने लगे। तो एक गिलहरी आई और बोली, अरे इतना अच्छा काम करते हो, एक लाइक तो बनता है। अब आप बताओ, क्या आप इन प्यारे दोस्तों को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे?